अगर सीढ़ियां उतरते समय घुटनों में दर्द होता है तो ये बॉडी का वार्निंग सिग्नल हो सकता है। मिडिल एज के बहुत से लोग इसे उम्र का असर समझकर इग्नोर कर देते हैं, लेकिन कई बार ये घुटनों की गद्दी कमजोर होने का भी संकेत होता है। अगर समय रहते ध्यान ना दिया जाए तो चलना, बैठना, उठना भी मुश्किल हो सकता है। सबसे खतरनाक बात पता है आपको, शुरुआत में दर्द आता जाता रहता है और लोग तभी गलती कर बैठते हैं। अगर आपके घुटनों में भी दर्द या कट कट की आवाज आती है तो कमेंट में दर्द लिखिए।